हेलो गाइस, मैं हूँ लोनावला में और ये मैं मॉर्निंग 8:30 बजे आ गई आज। ये देखिए यहाँ का क्लाइमेट। शिट, बारिश स्टार्ट हो गई। हाँ हाँ, चलो चलो, बारिश स्टार्ट हो गई। बंद हो गई, बंद हो गई। काफ़ी बारिश है। क्लाइमेट देखिए। मेरी 100 बीमारियों का तू इलाज है, तू ही मेरा बीता वक्त, तू ही आज है।